ਉਪਰ ਅਗਲੇ ਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਇਹ ਆਪਦਾ ਹੀ ਕੰਮ ਦੱਬੀ ਜਾਂਦੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਾਉਣੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਾਈਏ ਤੇ ਆਪਦਾ ਕੰਮ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਸਾਰੇ ਬੈਠੋ ਉਹ ਦੇਖ ਲਓ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾੜੀਆਂ ਮਾਰ ਲਈਆਂ ਤੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਅੱਗੇ ਵੀ ਖੜੇ ਬਈ ਫਾਲਤੂ ਪਿੱਛੇ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਬੈਠੋ ਨੇ ਯਾਰ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਕੁਰਸੀਆਂ ਤੇ ਬੈਠੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਖੜ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿਆ ਸਾਈਡ ਤੇ ਖੜੇ ਆਸ਼ੀਰੀ ਗਏ ਜੀ ਉਹ ਕਿਤੇ ਜਾਣਾ ਸੀ ਆਓ ਹਲੋ ਚੱਲ ਜੀ ਹੁਣ ਚਲਾਓ ਬਹਿ ਜਾਓ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਸੀ ਚੱਬੇ ਵਾਲ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਤੋਂ ਐਮਐਲਏ ਡਿਪਟੀ ਸਟੇਜ ਤੇ ਬੈਠੇ ਮਾਨਯੋਗ ਪੰਜਾਬ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਕਾਂਗਰਸ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਰਾਜਾਵੜਿੰਗ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਬਕਾ ਮੰਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਪ੍ਰਤਭੂਸ਼ਣ ਆਸ਼ੂ ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਰਾਜਕੁਮਾਰ ਚੱਬੇਵਾਲ ਜੀ ਇਸ ਵਾਰਡ ਦੇ ਇੰਚਾਰਜ ਮੇਰੇ ਵੱਡੇ ਵੀਰ ਕਾਲਾ ਢਿੱਲੋਂ ਜੀ ਪੀਪੀਸੀਸੀ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਬਰਨਾਲਾ ਸੰਦੀਪ ਸਿੰਗਲਾ ਜੀ ਜੋ ਵੀ ਇਸ ਵਾਰਡ ਮਹਿਲਾ ਕਾਂਗਰਸ ਤੋਂ ਮੀਨੂ ਬੱਗਾ ਜੀ ਮੁਨੀਸ਼ ਬੰਸਲ ਜੀ ਵੰਦਨਾ ਜੀ ਸਤਨਾਮ ਦਾ ਔਰ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਔਰ ਐਮਸੀ ਵੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਪਵਨ ਜੀ ਔਰ ਹੋਰ ਵੀ ਸਾਰੇ ਬਹੁਤ ਸੱਜਣ ਜੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਔਰ ਕਮਲ ਲੋਚ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਰਿੰਕੂ ਜੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਸਭਾ ਦੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਆ ਝਾੜੂ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬ੍ਰਦਰ ਹੈ ਜੀ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆਉਣ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ ਔਰ ਹੁਣ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਕਮਲ ਲੋਚ ਜੀ ਨੂੰ ਕਿ 2 ਮਿੰਟ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਜਿਹੜੇ ਆ ਜਨਤਾ ਨੂੰ ਦੱਸੋ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ ਜੈ ਗੁਰਦੇਵ ਜੈ ਗੁਰੂ ਰਵਿਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਜੈ ਮੰਚ ਤੇ ਵਿਰਾਜਮਾਨ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਪੀਪੀਸੀ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਚੱਬੇਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਐਮਐਲਏ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਮੰਚ ਤੇ ਵਿਰਾਜਮਾਨ ਕੁਲਦੀਪ ਮਿੰਟੋ ਜੀ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਪਾਰਸ਼ਦ ਔਰ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਲਜ਼ਾਰੀ ਲਾਲ ਜੀ ਸੁਰਿੰਦਰ ਚੌਧਰੀ ਜੀ ਸਾਰੇ ਹੀ ਮੰਚ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵਿਰਾਜਮਾਨ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਹੀ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚਣ ਤੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਸਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਆ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਔਰ ਉਸੇ ਸੰਬੰਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਜੀ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਆ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਦਰ ਜੀਆਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦਾ ਦੌਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸਾਰੀਆਂ ਹੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਵੋਟ ਮੰਗਣ ਦੇ ਲਈ ਆਉਣਾ ਹੈ ਔਰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਸ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੋਟਰ ਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਲੀਡਰ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੈ ਪਰ ਵੋਟਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਕਾਇਮ ਹੈ ਔਰ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਟਲ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਦਾ ਇੱਥੋਂ ਚੁਣਾਵ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਪਾਰਟੀਆਂ ਤੋਂ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਤੇ ਮਾਣ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਐਜੂਕੇਟਡ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਸ਼੍ਰੀਮਤੀ ਕਰਮਜੀਤ ਚੌਧਰੀ ਜੀ ਸਾਡੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਹੈ ਔਰ ਦੂਸਰੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੇ ਵੀ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਚੋਣ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿਹੜਾ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕਿਸ ਲਾਇਕ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੇ ਆ ਔਰ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਸੋਚ ਸਮਝ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੁਣਨਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਕੰਮ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕਿੰਨੇ ਕਿੰਨੇ ਕੀ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਆ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਤੋਂ ਜਿਹੜੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਚੌਧਰੀ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਚੌਧਰੀ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਪਰ ਮੈਂ ਦਾਅਵੇ ਨਾਲ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਵਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਮਐਲਏ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਹੱਥ ਚੌਧਰੀ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਐਮਪੀ ਸੀ ਜਲੰਧਰ ਲੋਕ ਸਭਾ ਤੋਂ ਔਰ ਐਮਪੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਰਿਕਮੈਂਡੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਨੂੰ ਐਮਐਲਏ ਦੀ ਟਿਕਟ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਸਕਦੀ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਹਿਮਤੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਔਰ ਚੌਧਰੀ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਰਿਵਾਰਿਕ ਸੰਬੰਧ ਰਹੇ ਹੈ ਸਭ
ਔਖੀਆਂ ਘੜੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰੀ ਕਾਂਗਰਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਕਦੀ ਵੀ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾਂ ਕਿ ਜੇ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਕਦੀ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤੂੰ ਜਿਹੜਾ ਕਾਂਗਰਸ ਤੋਂ ਆਇਆ ਹੈ ਉਹ ਤੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣ ਗਿਆ ਸੀ ਜੇ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ ਸੀ। ਸਾਥੀਓ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਵਿਖਾਵੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ, ਆਪਣੀ ਸੋਚ ਸਮਝ ਦੇ ਨਾਲ ਚੋਣ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਭਰਮ ਫੈਲਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਡਰਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਧਮਕੀਆਂ ਦੇ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ 10 ਜਾਂ 15 ਦਿਨ ਦੇ ਲਈ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜਲੰਧਰ ਵੈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, 10 ਤਰੀਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਲੱਭਣਾ, ਇੱਥੇ ਸਿਰਫ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਲੱਭਣਾ ਹੈ। ਸਾਥੀਓ, ਬੜਾ ਬੜਾ ਦੌਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਦੇਖਿਆ, ਬਹੁਤ ਮਾੜਾ ਮਾੜਾ ਦੌਰ ਦੇਖਿਆ, ਔਰ ਅੱਜ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਮਾੜਾ ਦੌਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਚੁਣ ਕੇ ਤੂੰ ਭੇਜਿਆ ਸੀ, ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਦਿੱਤਾ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਨੇ ਉਸ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਨੂੰ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਦੀ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਕੋਈ ਕਦਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਮੋਲ ਭਾਅ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ, ਔਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸੇਵ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣਾ ਡਰ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਰਪਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਗਲੀ ਗਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਨਸ਼ਾ ਵਿਕਿਆ, ਔਰ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਲੰਧਰ ਵੈਸਟ ਦਾ ਮਾੜਾ ਹਾਲ ਰਿਹਾ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿਹਨੇ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਅੱਜ ਲੋਕ ਗਲੀ ਗਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ। ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਵੈਸਟ ਹਲਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ 3 ਜਣਿਆਂ ਨੇ ਇੱਥੋਂ ਚੁਣਾਵ ਲੜਿਆ ਸੀ, ਸ਼ੀਤਲ ਜੀ ਨੇ, ਮਹਿੰਦਰ ਜੀ ਨੇ ਔਰ ਰਿੰਕੂ ਜੀ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖੋ, ਅਸੀਂ ਦੌੜਾਂ ਕੇ ਅਪੀਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਤਿੰਨੋਂ ਇੱਕੋ ਸਟੇਜ ਦੇ ਉੱਪਰ ਬੈਠੋ, ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮਗਰ ਲੋਕ ਵੱਡੇ ਲੈ ਕੇ ਨਾ ਲੱਗੇ ਤੇ ਤਾਂ ਗੱਲ ਕਰਿਓ ਤੁਸੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੋਕ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਬਹੁਤ ਦੁਖੀ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕੀਤਾ। ਜੇ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਅੱਜ ਬੁਲਾ ਲੈਂਦਾ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੋਈ ਨਾਮ ਲੈ ਲੈਂਦਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਦੀ ਪੋਸਟ ਕਿੱਦਾਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੀ, ਅੱਜ ਉਹ ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਠੱਗਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਆ ਇੱਕ ਪੋਸਟ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੀ ਆ ਹਾਈ ਕਮਾਂਡ ਬਹਿ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਲੰਧਰ ਵੈਸਟ ਦੀ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਅੱਜ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਜੱਫੀਆਂ ਪਾ ਲਈਆਂ, ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਲੋਕ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੁਣਿਆ ਸੀ, ਏਡਾ ਵੱਡਾ ਧੋਖਾ ਕੀਤਾ। ਸਾਥੀਓ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਆਣਾ, ਅੱਜ ਤੋਂ 2 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲੇ ਦੀਆਂ ਉਹਦੀਆਂ ਪੋਸਟਾਂ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ, ਉਹ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਬੜੀ ਬਦਨਾਮੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਗੁੰਡਾ ਰਾਜ ਕੀਤਾ, ਜੋ ਵੀ ਇੱਥੇ ਤਬਾਹੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਨਸ਼ਾ ਫੈਲਿਆ ਹੈ, ਲਾ ਐਂਡ ਆਰਡਰ ਜਿਹੜਾ ਗਲਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਿੱਦਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਰਟੀ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤੀ ਸਭ ਕੁਝ ਸਹੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਸਾਥੀਓ, ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੈ ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਮਹਿਲਾਵਾਂ ਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਹਿਲਾਵਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਹਰ ਮਹੀਨੇ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਭੈਣ ਨੂੰ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਮਾਤਾ ਨੂੰ 1000 ਰੁਪਇਆ ਮਹੀਨਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ, ਔਰ ਉਹ ਜਿਹੜਾ 1000 ਰੁਪਇਆ ਉਹ ਸਾਡੀਆਂ ਮਾਤਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ, ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਸਾਰਾ ਪੈਸਾ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਘਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਤੂੰ ਜਾ ਕੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜ ਲੈ, ਮਾਤਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਠੱਗ ਲਿਆ। ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮਾਤਾਵਾਂ ਭੈਣੋ, ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਵੀ ਆਉਣਾ, ਉਹਨੂੰ ਸਿਰਫ ਉਹਦੀ ਹੀ ਪੋਸਟ ਦਿਖਾਣੀ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ 10-12 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਸਰਕਾਰ ਬਣੇ, ਅੱਜ ਇੱਕ ਇੱਕ ਭੈਣ ਦਾ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਮਾਤਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ 12-12 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਇਆ ਬਣ ਗਿਆ। ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਕਿ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਕਿ ਇਹ ਕਰਜ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਚੁਕਾਉਣਾ ਪੈਣਾ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ, ਅੱਜ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਾਂਗੇ। ਉਹ ਸਾਰਾ ਪੈਸਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਨ ਦੇ ਲਈ, ਤੇ ਮਾਤਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੈਸਾ ਹੈ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਤੇ ਖਰਚ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਔਰ ਮਾਤਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਝਾੜੂ ਵਾਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਵੋਟ ਮੰਗਣ ਆਵੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਇੱਕ ਹਿਸਾਬ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਹੁਣ ਬੇਵਕੂ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋ ਤੇ ਜਾਂ ਪਹਿਲੇ ਬੇਵਕੂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਸੀ, ਇਸ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹਿਸਾਬ ਕਰਿਓ। ਔਰ ਮੈਂ ਆਖਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਾਨ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਵੜਿੰਗ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਆ, ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਨਾ, ਫਿਰ ਕਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਮੈਂ ਲਾਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਵੋਟ ਦੇ ਲਈ ਅਪੀਲ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ 10 ਤਰੀਕ ਤੋਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਵੋਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਪੰਨੀਆਂ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਤੇ ਲਗਾ ਕੇ ਚੌਧਰੀ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਕਾਮਯਾਬ ਕਰੋ, ਔਰ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਹੱਥ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰੋ ਕਿ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਜੈ ਹਿੰਦ, ਜੈ ਭਾਰਤ। ਮੈਂ ਹੁਣ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਜੀ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਗੇ। ਜਲਦੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਵਾਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਗੇ ਬਹੁਤ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਹੈ ਔਰ ਟਾਈਮ ਫਿਰ ਲੇਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਇੰਡੀਆ ਨੈਸ਼ਨਲ ਕਾਂਗਰਸ, ਇੰਡੀਆ ਨੈਸ਼ਨਲ ਕਾਂਗਰਸ।
नहीं कोई गल नहीं कुलदीप जी। और चौधरी साहब ऊपर बैठो, मैं माफी चाहता हूं, मैं इस करके बोल रहा हूं कि मैं फलौर मेरी मीटिंग है 7 बजे सीगी, तो बोल के उसके बाद चब्बेवाल साहब थोड़ी उम्मीदवार करमजीत कौर जी थानू संबोधित करेंगे। बहुत ही सत्कारियों जलंधर वेस्ट से मेरे सत्कारियों बुजुर्गों नौजवान वीरों मेरी माताओं भैनों मंच के विराजमान साढ़े बहुत ही सत्कारियों डिप्टी लीडर राजकुमार चब्बेवाल साहेब, बहुत ही सत्कार योग एनएसयूआई दे साढ़े पंजाब दे प्रधान, बहुत ही सत्कार योग साढ़े खरड़ तो उम्मीदवार टिंकू जी, बहुत ही सत्कार योग साढ़े काला ढिल्लो साहब जिला कांग्रेस कमेटी के प्रधान बरनाला तो, बहुत ही सत्कार योग खास करके होरां दा जे अगर नाम ना वाला काफी नाम है कुलदीप जी मिंटू साहब इस वार्ड के जिहड़े एमसी ने इन्हां दी धरपत्ती ने, सो इन्हां ने अज दा कट्ठ ते खास करके साडा भरा किधर गया शीशी शालू किधर गया शालू ओ पीछे खड़ा है अनीता मिंटू, मैं कहता कि एमसी पति है ढल साहब कुलदीप जी ते शालू जी, मैं शालू जी थोड़ा बहुत धन्यवादी हाँ कि तुसी अज दी मीटिंग दी इत्थे जिहड़ा करवाउण दा उपराला कीता है, ते माफी चाहुंदा मैं किसे दा होर नां ना लवां नहीं तां फिर नावां दे चक्कर च उलझ जावांगे। दोस्तों 10 दिन रह गए, 10 दिनां दे दरम्यान तुसी वोटां पाउणियां है और अपना अपना उम्मीदवार चुनना है। अज हर पार्टी चोण मैदान दे विच है, हरेक पार्टी ने अपनी अपनी गल रखनी है, अपने अपने बारे दसने, ते कांग्रेस पार्टी ने अपने बारे दसने। मैं दुआबे च पहली बारी दुआबे के लोगों के दर्शन करने का मौका मिले और मगर एक साल तो ज्यादा पहला कदे कदा ही आए करते, असी मालवे के रहने वाले हैं, लंबी बादल के नाल गिदड़बा तो मैं चुनाव लड़ना है, उतो मैं तीजी बारी हूं लगातार एमएलए बने, इस बारी भी हनेरी दे विच सच्चे पातशाह ने कृपा कीती है, 79 सीटा है मालवे च, 79 सीटा ते कांग्रेस केवल 2 सीटा जीती है। बादल साहब मेरे गवांढ ते लगदे जिवें तुसी जलंधर सेंट्रल ते जलंधर वेस्ट हो उवें लंबी ते गिदड़बा है, सो उत्थे इस वारी सारा जदों सफाया हो गया ते सच्चे पातशाह ने गिदड़बे दे लोगों ने कृपा कीती ते मैं थानू सिर झुका के मैं थोड़ा धनवादी हाँ कि दुआबे वाले दुआबे वाले कहते सी दुआबे वाले बहुत समझदार है, कहते सी इन्हां दे जिहड़े जवाक चले हैं परिवार है बाहर रहिंदे हैं ते साडे इलाके नूं पछड़िया इलाका दस्सिया जांदा है, असी बहुत पछड़े इलाका मालवा उधरले पासे, पर वो तुसी कर विखाई इस वारी जदों पंजाब दे अंदर हनेरी आई गई सी आम आदमी पार्टी दी झाड़ू वालिआं नूं, मैं थोड़ी दसिया कि 79 चो 67 सीटा लगातार हारते गए, सारे सीएम रुड़ गए, उदो दुआबे वाले ने आके हनेरी रोकने का काम किया, 9 सीटा है थोड़ी पार्लियामेंट 9 सीटा, ते 9 सीटा चो 5 सीटा तुसी लोगों ने कांग्रेस पार्टी की झोली च पाई है पिंडा ते शहर दे, पर जिहड़ियां सीटा हारियां ने वो भी थोड़े थोड़े मार्जन दे नाल हारियां। सो मैं समझदा कि दुआबे वाले ने कांग्रेस पार्टी के कामों से ते कांग्रेस पार्टी की विचारधारा से सोच लाउंदे हुए यह फैसला लिया है, अज उहदा जिंदा जागदा सबूत है और कागज साडे वाले काकर बन रहे हैं। जरूर पुछो ये सवाल, ये सारे जिहड़े सवाल है Thank you.
थे करके भाषण दो मिनट रोकया क्योंकि तुम बह ही नहीं रहे। फिर प्रधान जी इन छेटी बह ही गए तो फिर प्रधान कहां आया। प्रधान ने पैंसठ मिनट असि भी प्रधान है असि पंद्रह भी मिनट उत्ते खराब किए इन्होंने थले दो किए। सो प्रधान फिर नारा जरा पांच सात मिनट इधर उधर ना ला। सो ये सवाल है ये तुम उन्होंने पूछने पर मैं तो वड्डी गल करनी चाहे सानू तुसी सत्ता सरकार चो बाहर करता उसका कारण की सी क्योंकि तुसी साडे तो संतुष्ट नहीं सन थोड़िया साडे तो बड़िया उम्मीदा सन असी उन्हां उम्मीदा ते खरा नहीं उतरे उन्हां उम्मीदा ते खरा नहीं उतरे इस करके तुसी लोगों ने कांग्रेस नूं सत्ता चो बाहर करन दा काम किया। और ये जिहड़ी पार्टी सी इन्हें बहुत ज्यादा अजीबो गरीब वादे कर ले अजीबो गरीब वादे। अज मैं देखता है कि इलेक्शन लैके लोगों का चा मठा हो गया लोगों कोई आनंद नहीं आ रहा। यह ना केवल इथों की गल है पूरे पंजाब की गल है। क्यों लोगों आस बड़ी सी कि नवी पार्टी असी चुन रहे हैं यह आम लोगों की पार्टी है यह आम लोगों के जीवन को उच्चा चुकेगी यह आम लोगों की गल करेगी और यह पंजाब के विच एक बदलाव लेके आएगी। यह हर औरत को मेरी मां को भैन को यह उम्मीद सी इस करके अज उन्होंने जिहड़ा चौ मरिया पे उन्होंने कोई शौक नहीं है उन्होंने लगता कि असी लुटे गए। सौ बंदा सौ असी नहीं सी लेकिन असी इन्हां नालों अज अगर साल का अंदाजा ला लीए तो हजार गुणा चंगा साडा कार लिया है। आ हजार रुपया पेंशन असी वधाई है नहीं कई साल पहला ढाई सौ रुपया रुपया वधा के गए लड़की के विआह ते सोलह हजार रुपया शगन स्कीम मिलती सी असी इकवंजा हजार करके गए। औरतों का बसा का किराया मेरिया मावां का भैणों का कांग्रेस की पार्टी मुफ्त करके गई है। 400 यूनिट असी भी बिजली फ्री देंदे सी दो महीने की 400 इन्होंने 600 की। मिंटू जी हुण ए ना करो फिर मेरा काम फिर तो मैं सो ये काम का चलो छोड़ो। इन्होंने कहा इन्होंने बहुत सारे वड्डे वादे किए। इन्होंने कहा कि 20,000 करोड़ रुपया असी रेते चो साडे समय रेता महंगा जिहड़ा रेत है साडे समय भी महंगा सी लोग चीका मारदे सन लेकिन इन्होंने कहा कि 20,000 करोड़ रुपया मैं रेता सस्ता करके नाले रेते चो लुट खत्म कर दूंगा नाले 20,000 करोड़ रुपये की कमाई बढ़ा दूंगा। होया उल्टा रेता महंगा हो गया सरकार को पैसा भी आना बंद हो गया। अज मैनू नहीं लगता कि थानू रेता सस्ता मिल रहा होगा। ये वड्डे वड्डे मुद्दे सन एक नशा खत्म करने का बहुत वड्डा मुद्दा सी जिहड़ी पार्टी आउंदी है कहिंदी मैं नशा खत्म करना। यह नशा सच जाने वो इस तरह खत्म नहीं हो सकता। अज जलंधर वैसे से पहला आ जिहड़ा अंगुराल है अपना थोड़ा एमएलए यह चीख चीख के स्टेजा पर कहता सी कि फलाना बंदा नशा उठाउंदा है फलाना बंदा नशा उठाउंदा है हालांकि सारे पंजाब च नशा है पर इहदे वास्ते कोई ना कोई हल कढ़ना पएगा। यह नहीं मंच ते चढ़ के फलाने ते इल्जाम ला लियो यह बड़ा सौखा काम है नशा उठाउंदा है नशा उठाउंदा है। आम आदमी पार्टी यह कहती सी असी एक दिन च नशा असी भी कहा फिर बंदोबस्त करना पड़ेगा नहीं पंजाब नशा नहीं खत्म होगा एरा कोई अल्टरनेटिव कढ़ना पड़ेगा सिंथेटिक ड्रग्स का इंजेक्शन का टीकों का एरा जे हल नहीं कढ़णगे सारे राजनीतिक व्यक्ति बह के अल्टरनेटिव तो समझ लो पंजाब चो नशा नहीं खत्म होगा क्योंकि बेरोजगारी
हिम्मत नहीं। एक तो कहते साडे मुंडे बाहर जा रहे हैं, मैं कहना धनवाद मैं करना कनेडा का, अमरीका का, आस्ट्रेलिया का, न्यूजीलैंड का, जे मुल्क ना होंगे तो पंजाब का कम तो जमी खत्म हो जाता, हजे साडा कम बाहरों समान सुना के चली जाता है। नौकरी कितों लगनी है मैनू यह दसो, नौकरी किवें लगेगी जे घर की कमाई वजे, कमाई घटे तो खर्चा वजे, वह घर ज्यादा तेरा बाग नहीं रह सकता, वह कदे चौधरी तो पैसे मंगू, कदे कुलदीप जी तो मंगू, कदे शालू तो मंगू, हौली हौली रिश्तेदार भैन भरा से कर्जा मिलना बंद हो जाऊगा, एक दिन बर्बाद हो जाऊगा, बेचना पौगा, जो पाकिस्तान के हालात है। अज मेरे पंजाब के हालात यह है, जिड़ी सरकार की लै भी तू चक ला देना, सरकार बना पिछे पंजाब का बेड़ा बैठाता, पंजाब किवें तरक्की करेगा, सदा खर्चा जा रहा है, कमाई घट है, जिड़ी सरकार आदि कहते पंजाब को असी दोबारे तरक्की दीहां ते लैके आओगे, किवें लैके आओगे, कमाई नहीं है, नौकरी दिन को दिन कर रहा है, मेरा आम आदमी पार्टी का भी चित कर रहा है कि नौकरी दे रही है, कितों देंगे नौकरी, पैसे ना मिलनी है, जेड़े बंदे नौकरी लाता 30,000 रुपया तनखा देनी पैनी, तनखा कितों आएगी, जे पैसे ही हो शहर खंभियां ते दमकलियां तारा इन्हों का आ हाल होवे, लाइनमैन साडे कोले नहीं, पटवारी साडे कोले नहीं, सफाई कर्मचारी जिथे 100 चाहिए साडे कोले 15, जिहड़ियां बेसिक बुनियादां है चीजें, सीवरेज के पानी की मिलावट वाला पानी कई बार वाटर वर्क्स आता है, वह क्यों आता है, साडे कोले रिपेयर करने वाले बंदे घट है, सफाई क्यों नहीं शहर, वो इस करके नहीं जिथे 25 मुलाजम है सानू उथे 100 की जरूरत है, 100 असी भर्ती नहीं कर सकते क्योंकि सानू पैसा है नहीं, डॉक्टर खाली, सरकारी अस्पताल खाली क्यों गया, महल्ला क्लीनिक बनाता, महल्ला क्लीनिक दवाई की नदी है, सिर दुख देगी, काली दवाई नदी है ब्लड प्रेशर की, काली दवाई नदी है शुगर की, किसी का ऑपरेशन थोड़ी होंगे, वह किसी कैमिस्ट की दुकान को लेकर जाके हरेक के घरे इना डॉक्टर तो है ही है, जरा ब्लड भी वेख लेंदा, शुगर भी वेख लेंदा, एक महला क्लीनिक से जिद पैसा माड़े पास होंगे दो जने, एक महला क्लीनिक से रुपया 20 से 25 लाख रुपया लाता, थोड़े शहर कहते 30 बनाए, केजरीवाल साहब का भाषण सुन रहा है 30 महला क्लीनिक जलंधर च बन गए, 30 बचिया, 30 ना करे हो 760, यानी कि 7,60,00,000 बन गया, ये जलंधर एडा जलंधर है, जलंधर के सिविल अस्पताल से 7,60,00,000 ला देंगे, सारिया मशीन से सारे टेस्ट आ जाते, कोई फर्क नहीं पैंदा, 3 किलोमीटर चल के जा चले जाते, लेकिन साडा इलाज हो जाता। दसो अगर एक हस्पताल के देखो डॉक्टर जो इलाज नहीं होंगे, आप चंडीगढ़ जाने फिर चंडीगढ़ दिल्ली जाने, जलंधर के एक हॉस्पिटल के वड्डे सरकारी हस्पताल से, बाबू जी वड्डे सरकारी हस्पताल से जिथे डॉक्टर नहीं है, मशीन नहीं है, एक्सरे नहीं है, MRI नहीं है, CT स्कैन नहीं है, यह सारिया मशीन तुम जलंधर के हॉस्पिटल सरकारी चलाओगे, महल्ला क्लीनिक की थान से लोगों का ज्यादा फायदा होगा, तुसी उत्थों डॉक्टर कढ के उत्थे लाते, वड्डे हस्पताल खाली हो गए, बर्बाद करता काम, ज्यादा डॉक्टर पूरे आ हुण हस्पताल जे दिखाउण जाओ इहड़ा डॉक्टर है नहीं, क्यों, क्योंकि असी डॉक्टर नूं तनखा नहीं दिंदे, सरकारी डॉक्टर जिहड़ा प्राइवेट डॉक्टर है 3 लाख रुपया कमाउंदा है, 3 लाख रुपया, इह उहनूं कहिंदे आ जा 70,000 दी नौकरी दिंदे, उह किवें आएगा, वह कहना मैंने 3.5 लाख दो मैं आ जाने, वो पैसे है नहीं, इस करके पंजाब के सारे सरकारी हस्पताल खाली पे, पैसे है नहीं, सरकार ने 71,000 करोड़ रुपया कर्जा चढ़ाता कांग्रेस ने, कि 5 साल मंगली सरकार ने कि चढ़ाया 71,000, यह कहना असं बदलाव लेके आवेंगे कदीप जी,
इन्होंने कितना कितना पहले साल, क्योंकि बजट पेश करना पैदा है, जिमें जिमें तुसी महीने बाद साल बाद हिसाब नहीं करते, घरे महीने बाद भी तनखा 25,000 आई सी खर्चा हो गया 30,000 थोड़े लिए प्लीज घरे हिसाब करते हो ना भी अपनी कमाई 1,00,000 रुपया तो खर्चा हो गया 1,25,000। इन्होंने पहले साल जरा सबू हिसाब दिता 31,000 करोड़ रुपया इन्होंने कर्जा ले लिया अखबारा चाया टीवी पे आया 35,000 करोड़ रुपया कर्जा इस साल लेना है, यानी कि 66,000 करोड़ हो गया 2 साल असी 50 साल 73 लिया 2 साल जी साढ़े बराबर आ गए हजे तो 3 साल हो पे इन्होंने इन्हें डप जाएंगे 100 करोड़ तो इन्हों की असलियत का थोड़ा पता लगे केजरीवाल साहब 1,00,000 रुपए की कार पर आंसर नाम से वैगनर कार वैगनर छोटी जी कार हूं केजरीवाल साहब का घर टेलीविजन ने दिखाया सरकारी खजाने चो 45 करोड़ रुपया 2.5 करोड़ रुपये के कले पर्दे ही आए हैं आम आदमी पार्टी है ना आम लोगों की कि पढ़ते असि 70 साल पुरानी पार्टी है सारे को झंडा लाने पैसे नहीं आ थां थां पे झाड़ू वाला झंडा चुकया झंडा लाया पे ते बोर्ड लाया पे कितों आया पैसा कोई फैक्ट्री थोड़ी लगी है कोई फैक्ट्री थोड़ी लगी है मैं दसो असी इन्होंने मुकाबले आज झंडे ते बोर्डा पिछे है कि नहीं है जगह जगह से साडा एक साल का साडा काम बोलता है वह कितों आए मिंटू जी कितों आए वो पैसा कोई फैक्ट्री नहीं लगी सरकारी खजाने जो पैसा नहीं ला सकते कभी जी वो थोड़े अगर बंदा दिता है वो रिश्वत खोरी नहीं है तुसी सारे मुद्दे तो पढ़ के तुसी कहते सी असि आम लोगों आम लोगों आम लोगों की पार्टी है जिन्हों नाम ही आम आदमी पार्टी है रिंकू नू असी कौंसलर बनाया असी उन्हों दूजी वाली कौंसलर बनाया घरों चाके फिर ओरी घर वाली नू कौंसलर बनाया फिर उन्हों MLA बनाया फिर उन्हों दूजी वाली टिकट दिती असी आम बंदे नू चाके लेके जाने हो जिन्हों असी खास बनाता फिर तुसी लै गए दिंदे किसी आम आदमी पार्टी आम बंदे ठीक है फिर गल थोड़ी बनती एक होर टिकट दिती एक नू MP बनाता सुनो ध्यान किनू MP बनाया एक आम आदमी पार्टी ने एक आम बंदे होर बनाया आ लवली यूनिवर्सिटी वाले मार्के नू MP बनाता घरे बैठे देखो कि गरीब बंदा बनाया हुए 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 पैसे दे रहे हैं कार्यास्ते इलेक्शन लड़ लो पैसे कौन दे रहे हैं जो वड्डा इलेक्शन लड़िया वड्डा गफ्फा दिता तो फिर उन्होंने इनाम च की बनाया और सानू घर घर जाके वोटा मंगनिया पैंदी है असी थोड़िया गाला भी सुनते गल्ला सुनते हैं तो असी 5 साल MLA MP बनते हैं वोटा लैके गलिया च तुर के लवली यूनिवर्सिटी वाला कहना MP वो 6 साल बन गया कर लाओ आम आदमी थोड़े कोई कोई आया वोट मंगा लूंगे ना मैं नहीं क्या बंदा चंगा कि माड़ा मैं किसी ने भी कह रहा चंगा माड़ा मैं काम कर रहा कि आम आदमी पार्टी का मतलब यह तो थोनू समझ होनी चाहिए तुम तो पंजाब को ग्रहण ला लिया सियाणिया बुढ़िया मेरिया मावा कहनिया सी झाड़ू नू सीधा ना रखो कलेश पहलू करे झाड़ू नू टेढ़ा रखो तुसी झाड़ू सीधा कर लिया लो सवाल दसो मेरी नानी कहनी सी पाओ झाड़ू किसी ने ला देना है साहब कहते झाड़ू सीधा रखा बर्बाद हो जाएगा झाड़ू ठेढ़ा सीधा टेढ़ा रखो हूं झाड़ू मेरे हाथ से फटके रहे नहीं फिरते सीधा सिर से बनी फिरते अब पंजाब के हालात की हो गए अज डाके लगे CRPF से BSF ने यह 40 साल पहला पंजाब चो मसा कढ़ी सी CRPF से BSF अज डाके लगे ये पंजाब के हालात जिथे जाते हैं जेड़े थां ते जाते हैं जेड़े शहर च जाते उ शहर का देखे इतने आए कहते सचिन का बल्ला यहां बनता है मैं यहां पर एक स्पोर्ट्स इंडस्ट्री लगाऊंगा वड्डी यूनिवर्सिटी बनाऊंगा
वेख्या कि दलित इतने ज्यादा है, कहता हमारा डिप्टी मुख्यमंत्री दलित होगा। ये गुरु ए वादे करता फिर कहता इतने इन्हें देखा इन्ना भी जा रहा है बाहर मुल्क ने इंटरनेशनल एयरपोर्ट यहां बनाएंगे, फ्लाइट दिल्ली से नहीं लेनी पड़ेगी, यहां से जाया करेगी। दसो कोई थोड़ी जिंदगी च जीवन च तब्दीली है ये? कोई तब्दीली है ये सच? आ गुराल ते मैनू पता है, मैं कल परसों वीडियो देखी अंगराल के भरा की, अंगराल साहब एमएलए साहब ने और रिंकू लम्मा लेटा पे और उत्ते लोई लगी है, वो कहता उठ रिंकू उठ, मर गया सुधारे की मर गया रिंकू। ओ मैं वीडियो देखी, तुम देखी किसी ने? बोलो भाई किने किने देखी, आप खड़े करो देखी है। वो कहता उठ उठ रिंकू उठ, वो उठ गया। वो कहता मैं हूं 5 लाख आ गया तेरे को, कोई बंदा दे गया हूं उठ उठ करता हूं कहना उन्हें असें वोटा मंगनी है। दसो मेरी गल समझ नहीं आ रही, हो की रहा? मेरी थानू बेनती है आम आदमी पार्टी तो बचन की लोड़ है। असी बहुते काम नहीं थोड़े किते, लेकिन असी इन्हों सौने चंगी पार्टी इन लोगों ने पंजाब का सत्यानाश से पंजाब को बर्बाद करने में कोई कसर नहीं छी है। और जे इन्ने चंगे अहदे जलंधर आयो मुख्यमंत्री मान साहब एमपी सी पहला ये आपके एमपी तो अहदे तो अस्तीफा देके फिर एमएलए का चुनाव लड़े, एमएलए जित के हूं उथे बाय इलेक्शन होया सी 3 महीने बाद सरकार के 3 महीनों बाद आम आदमी पार्टी आपके घरों चुनाव हार गई। क्यों? क्योंकि कई सौ पुत मरवाता सिद्धू मूसेवाले वर्गा सारे पुत, आज उहदा बाप सिद्धू मूसेवाले का तुरिया फिरदा इंसाफ वास्ते, हुण उहनू धमकियां मिल रही है सिद्धू मूसेवाले के बाप नूं कि तैनू उत्थे बचाउणा है जिथे तेरे मुंडे नूं बचाया है। एक ही बेटा मैं उहदी अंतिम समय उस अंतिम यात्रा शामिल सी, उहदी मां ने नवा के आपके पुत के सिर गुंदिया, फिर उहदे पग बन्नी, फिर उहदे मत्थे ते सेहरा बन्निया जिहड़ा जंज वेले विआह वेले बन्ने, फिर उहदी मां धाहां मार मार के रोई, मरे पए पुत दे कवारे दे सेहरा बन के जिन्हें दुनिया च ना कीता होवे, जिहड़ा प्यो एक फौजी रिटायर हो गए फौजी रिटायर, और जिन्हें एक गाने ते करोड़ा रुपया ते करोड़ा लोग इकट्ठे होंदे हो, वो चला जावे वो मां प्यो तो हो मरे ना मरिया नहीं जाता, वो जोनिया लाशा बन गए। नंगल अंबिया नकोदर का कबड्डी प्लेयर, नकोदर के कपड़ा व्यापारी का मुंडा, उड़िया दो कुड़िया निकिया निकिया 4-4 साल दिया पोते किसी मार के चले गए, 87, 88, 99, 90, 91, 92 अतवाद का जोर सी 5 बजे तो बाद बाजार बंद हो जाता। अतवादियों ने कहा सी बरात जाने बंदे नहीं लैके जाना, घोड़ी नहीं चढ़नी, बैंड बाजा नहीं लाना, डीजे नहीं लाना, गाउन बजाओ नहीं लाना, सादा विआह करके घरे आ जाओ, नहीं तां गोली मार दित्ती जाऊगी। हजारा लोग मारे गए अमृतसर वाली सैर ते बसा तो ला ला के 5 बजे कई हिंदू भरावां नूं वड वड के लै जांदे सी, कर्फ्यू लगदा सी, कर्फ्यू 2 घंटिआं से कर्फ्यू खोल्दा सी कि जाओ सकी रहे हो, कश्मीर बनिया होया सी कश्मीर, लाल चौंक बनिया होया सी साडा मेहता चौंक अमृतसर, ते 92 दे विच गवर्नर दा राज सी, उदों उदों सरकार नहीं हुंदी सी गवर्नरी राज, 92 केंद्र नरसिम्हा राव की सरकार ने इलेक्शन कराया, सारिया पार्टियां क्या इलेक्शन करो, अकाली दल वाले भटके, बीजेपी वाले भटके, क्योंकि अतवादियों ने क्या जो इलेक्शन लड़ूगा गोली मार देंगे, जो वोट पाएगा वह भी गोली मार देंगे।
कांग्रेस पार्टी चुनाव लड़ी, आही चौधरी संतोख सिंह पार्लियामेंट चुनाव लड़िया, सरदार जयंत सिंह की सरकार बनी, पंजाब का मुख्यमंत्री सरदार जयंत सिंह बनिया। दो साल डेढ़ साल पंजाब चमन और शांति प्या, सीआरपीएफ वापस भेजती, शांति होगी। लेकिन थोन पता है सरदार जयंत सिंह का की होया, उसके शरीर के 100 टुकड़े हो गए, बम ब्लास्ट मार दिता गया। एक कांग्रेस पार्टी की देन है, आज बाजारा च रौनका एक कांग्रेस पार्टी के करके लग रही है। सब लोग कोई हरियाणा ते दिल्ली चला गया, एक कांग्रेस पार्टी की देन। आज तो 9 बजे पहला डॉक्टर मनमोहन सिंह देश का प्रधानमंत्री सी, ते गैस का सिलेंडर 350 रुपए का मिलता सी। 7 साल असी गैस महंगी नहीं हो दी, 5 रुपए होंगी सी, 50 साल महंगी 10 रुपए। इन्होंने 9 साल 750 रुपया वादा, जिथे कांग्रेस ने 17 साल 350 दे लेके आई। 42 रुपये पेट्रोल होंदा सी, अज 97 रुपये पेट्रोल है। 9 बजे पहला 42 रुपए, 9 बजे पहला 22,000 के 20,000 रुपये सियोना होंदा सी, अज 62,000 रुपए सियोने हैं। नोटबंदी की इन्होंने लोगों ने, बीजेपी वाले ने, अज दाल के भा, खंड के भा, तेल का भा, रिफाइंड ऑयल का भा, अज दुध के टैक्स, माचिस की डब्बी के टैक्स, दही के टैक्स, खाने वाली वस्तुओं के टैक्स पहली बार आया है। बीजेपी वाले इन्होंने लोगों ने बर्बाद करता, पंजाब देश बर्बाद करता। अमरीका का डॉलर अज तो 9 बजे पहला 40 रुपये का होंगे, अज 82 रुपए का है, 82 रुपए का। यह मतलब कि सियोना महंगा होवे, डॉलर महंगा होवे, थोड़ा देश गरीब हो रहा है। सीधा सहारा है, जरा कोई बारा पढ़िया लिखा नहीं मोटा सा, जो थोड़े देश सियोना महंगा होवे, डॉलर महंगा होवे, थोड़ा देश थले जा रहा, थोड़ा रुपया मंदा हो रहा है। और एक दिन आएगा कि इदा ही चलता रहा, देश भुखमरी का शिकार हो सकता है, देश लिबिया बन सकता है, सिविल वॉर लग सकती है। लोगों के राशन कार्ड कट्टी करने, जी बिजली इतने मुफ्त देंगे, दिल्ली के आम आदमी पार्टी ने बिजली मुफ्त कटती, बंद हो गई। 15 दिन तो मंगले तो हम बिजली मुफ्त सबसिडी दिल्ली च बंद है, थोड़े भी होनी है। कारण समान नहीं, कितों चलाएंगे तुम? साडा स्टेज आ है, केजरीवाल साहब आए सी, स्टेज ते एसी लगे सी, तुसीं वेख लो कितना वड्डा स्टेज, कितों आ रहे पैसा, कितों आ रही बसां, इहदा कोई सवाल जवाब तां दे दिओ। ते कारण की है, क्यों मूर्ख बना रहे हो सानू आम आदमी पार्टी के नाते? तुसी करो सब कुछ, लेकिन अपने आप में यह ना कहो कि असी आम आदमी है, तुसी हुण खास आदमी तो भी वड्डे आदमी है। सो इन्हां सारियां गल्लां ते गौर फरमाउणी है। 1,000 रुपए का भी हिसाब देना है, आही रिंकू, आ रिंकू की वीडियो है। शालू एक मिनट कोई नहीं, बैठे रहते फिर पिछो डिस्टर्बेंस होती है, कोई नहीं आंटी आ जाऊंगी, बहनों प्रधान जी बह जाओ, मैं सही पाया थोनू कह जाएंगी। ओ यार भाई हेलो फोला लिया, साडे कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार साडी माता जी करमजीत कौर चौधरी जी आ रहे हैं। मैं उन्होंने जिया कहना भाई, उन्होंने स्वागत करना है, परमात्मा चढ़ती कला रखे। है तो भाई साडी माता तगड़ी उड़ी फिरती है, दबी फिरती है काम बिल, पर अंदर शक्ति की है, शक्ति इस उम्र च बंदे तो तुरै नहीं जाता, अंदर शक्ति है। चौधरी साहब का बिठाओ बिठाओ, चौधरी साहब के सपनों को साकार करना है, चौधरी संतोख सिंह के अधूरे कामों को पूरा करना है, चौधरी साहब जी के जिहड़ियां कल्पनावां सन कि लोगों के जीवन को उच्चा चुकना है, वो सारिया गलों की लड़ाई देश की लोकसभा च लगनी है। इस करके साडी माता
तड़के सुबह तो 7 बजे को लगती है, रात के 12 बजे पूरी छत्ती दो बार तालियां का स्वागत कर लो। आज थोड़ा रिंकू है मुंडा रिंकू, ये कहता सी आम आदमी झाड़ू वाले करेगा बन दो, पहला 12,000 रुपया लेना है, यदि वीडियो आई है 1 महीने का 1,000 रुपया, 14 महीने हो गए 14,000 लेने पे फिर वोट पाएंगे, लिया भी साढ़े 14,000 कितने। पर सब तो पढ़ी लिखी उम्मीदवार है थोड़ी, मैं थोड़ा काफी देर का गला सुना रहे, मेरी फ्लॉग मीटिंग है चब्बेवाल साहब से, सारे माता जी थानू संबोधन करेंगे, लो तगड़े हो जाओ। पर मान सिंह मान जी रोड शो कर रहे हैं, ये रोड शो संगरूर च भी बहुत किए मुख्यमंत्री साहब, हुण लोगों ने वोटा नहीं पाउणियां, खाम खा ना रोड शो करो, ये जलंधर के दबाबे के लोग है, ये विखावा नहीं, इन्हों सब पता वोट कितने पाउणी है, जिन्हें मर्जी रोड शो कर लो। एक बार दाल लग गया था सनी देओल जित गया पठानकोट को, कहीं राजा समय को गया ही नहीं, कहीं लोगों ने देखा सनी देओल आ गया, सनी देओल आ गया, लोगों ने आख्या झाड़ू आ गया, आम आदमी पार्टी भगवंत मान आ गया, लोगों ने वोटा पा दिया, पर गाड़ी नहीं पाउणी। जलंधर की सीट ने फैसला को लड़ाई करनी है और आए पंजाब का भविष्य तय करना है 10 तरीक न, और इन्हों की सरकार का जे तुम हराता तो 4 साल बाद पूरे कर दूंगा प्रधान जी, डरदा रहूंगा, जे जित गया तो उन्होंने लग रहा कि मैं चंगे काम कर रहा, मैंने लोगों ने जिताता, जे कान खोलते सरकार झाड़ू दी है 4 साल रहेगी, इन्हे बच्चा बच्चा कोई गलती कर दे दो कान से ला दो फिर दोबारे गलती नहीं करता, हूं दो कान से ला दो 4 साल हो सकता पंजाब का नुकसान ना हो, जे डर गया कि मैनू लोग पंजाब के ला देंगे कुर्सी, जे जताता बच्चा गलती करे तो उनको शाबाश, बच्चा दोबारे गलती करेगा। सो मेरी थोड़ी बेनती है, फिर इन्हों का एक MP इन्हों का कोई MP नहीं है, एक MP जितेगा की करेगा, साड़ी पार्टी ओपोजिशन च विरोधी धिर च है दिल्ली च, अगर साडा एक जितेगा तो साडे कोले पहला 47 है, असी होर लड़ाई तकड़े होंगे भाजपा नाल लड़ांगे महंगाई के खिलाफ, बाबा साहब अंबेडकर के संविधान नूं बचाउण के खिलाफ, इन्हां नूं कोई फायदा नहीं होना। सो मेरी थोड़ी बेनती है कि तकड़े होके एक एक वोट 10 तरीक को पंजे का बटन दबा के तुसी साढ़े उम्मीदवार करणजीत कौर चौधरी जी को कामयाब करो, मैं इन्हें शब्दों नाल हाजिरी करो प्रवान, थोड़ा सारे का धन्यवाद, बहुत ध्यान नाल सुनिया, इसे तरह बैठे रहो और तगड़े रहो, जिहड़े कहिंदे इत्थे नहीं रहना, इत्थे रहना इत्थे रहे 100 साल दे 100 साल दे चौधरी, लोग बदल गए कदे इधर बदल गए कदे इधर बदल गए, मास्टर गुरबंता सिंह तो लैके चौधरी परिवार घर दिन खत्म होंगे, लोगों की सेवा कर रही है, कोई औखा सौखा काम नहीं है, बड़े लालच आए हो, बड़े ऐसे समय आए जो कांग्रेस पार्टी सत्ता चो बाहर हुई, ए भी पार्टी बदल सकती सी, इन्हों भी पार्टी टिकट दे सकती सी होर किसी पार्टी को, लेकिन ना सच्चा बंदा कौन है, जमीर वाला बंदा कौन है, भुखा मर गया जरा आपके सिर से खड़ा रहे, वह सच्चा आदमी है, नहीं किसी ने लालच दिता तो तुर जाओ, किसी का सौदा कर लिया तो तुर जाओ, वो कोई व्यक्ति नहीं है, रब दे घरे जाके कोई ना कोई इंसाफ होने। तो दोस्तों मेरी माताओं भैनों तकड़े होके तुम एक एक वोट पंजे का बटन दबा के साढ़े माता जी को कामयाब करोगे, इन शब्दों के नाल हाजिरी करो प्रवान, धन साहब थोड़ा भी बहुत बहुत श्रद्धा का दुआरे, बहुत मेरे इस भरा का बहुत काबिल ते नौजवान साथी है, ते उन्होंने समय तेरे भी रंग भाग लगे ने साडे भरा ने भी, हां कुलदीप जी कित्थे है, जे कहने तो लावांगे क्योंकि प्रौहणे दादे प्रौहणे खराब भी करते हैं मुड़के, देखो मुड़के आपां वाड़ी पाई फिरे, हां सो थोड़ा सारिया का धन्यवाद, जय हिंद, ते माफी चाहुंदे इसे तरह बैठे रहो, दो बुलाने ने